यह वीडियो श्वसन तंत्र और सामान्य समस्याओं के पारंपरिक उपचारों के बारे में है। हमारे श्वसन तंत्र में नाक, गला, श्वास नली और फेफड़े शामिल हैं। श्वसन तंत्र हमारे जीवन का आधार है। श्वसन तंत्र में विकारों से जुकाम, खांसी और सांस की परेशानी हो सकती है। अब हम नज़ला या जुकाम के लक्षण और पारंपरिक उपचार देखेंगे। बदलते मौसम, ठंडी हवा और धूल जुकाम के सामान्य कारण हैं। जुकाम के लक्षणों में नाक बंद होना, छींक और आंखों से पानी आना शामिल है। जुकाम में गले में कफ, खांसी और सांस लेने में तकलीफ भी हो सकती है। पहला पारंपरिक नुस्खा अदरक और देशी घी है। अदरक के टुकड़ों को देशी घी में हल्का भूनकर कुचलकर लिया जाता है। दूसरा नुस्खा हल्दी और अजवाइन का काढ़ा है। इसमें हल्दी और अजवाइन पानी में उबालकर आधा कर गुड़ मिलाकर पीने की सलाह है। तीसरा नुस्खा भुना लहसुन और शहद का मिश्रण है। भुने लहसुन को पीसकर शहद में मिलाकर सेवन करने का सुझाव दिया गया है। चौथा नुस्खा कलौंजी के बीज की पोटली सूंघने का पारंपरिक प्रयोग है। पांचवा नुस्खा जायफल का पेस्ट माथे और नाक के पास लगाने का है। छठा नुस्खा तुलसी, लौंग, अदरक और काली मिर्च का काढ़ा है। इन पारंपरिक नुस्खों के अलावा स्रोत में कई अन्य उपाय वर्णित हैं जिन्हें सावधानी से अपनाएं। जुकाम के दौरान आहार भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। खाने में गुनगुना पानी, हल्का दूध और पोषक पदार्थ लेने की सलाह दी गई है। ठंडे पेय, बर्फ और कुछ काढ़े से बचने की सलाह स्रोत में दी गई है। अब हम खांसी के प्रकार और पारंपरिक उपचारों पर आते हैं। खांसी सूखी या बलगम वाली हो सकती है और इसके कई कारण हो सकते हैं। सोर्स में वात, पित्त और कफ के आधार पर विभिन्न प्रकार की खांसी का वर्णन है। खांसी के लिए पहला पारंपरिक नुस्खा अदरक का रस और शहद है। दूसरा नुस्खा आंवला चूर्ण और शहद का मिश्रण है। तीसरा नुस्खा मौसमी रस, गर्म पानी, जीरा और सौंठ का संयोजन है। अन्य नुस्खों में मक्के की, भुट्टे की राख और सेंधा नमक, नीम के पत्तियों का चूर्ण आदि शामिल हैं। कुछ नुस्खों के साथ छाती पर देशी घी और सेंधा नमक से तेल मालिश का वर्णन भी स्रोत में है। ये सभी उपाय पारंपरिक स्रोत में वर्णित हैं और इन्हें सतर्कता से अपनाना चाहिए।